हेलो हेलो गाइस, कैसे हो आप सब? जिन्हें Chegou a hora, solta o som. सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन पे प्रेस कर दो। अब तक तुम क्या कर रहे हो? चलो चलते हैं हम न्यू ग्रोजा को। Chegou a hora, solta o som. ठीक है, कैसी है? तो चलो मैं स्टार्ट करता हूँ। स्किप कर दो तो मैं चल रहा है। चलिए तो ट्रेनिंग करते हैं। बड़े तो उनके पीछे भाई गंदे में पैसे देता है, पैसे देखो फोन वो क्या बोलता है भाई? चलो ये हम 11 मिनट के लिए जाएगा। भाई किसी को मेरी गिल्ड में आना है तो देख सकते हो भाई मेरी गिल्ड की आईडी। तो हम लॉन बॉस में भी चेक करते हैं भाई। ट्रेनिंग में तो पड़ जाता है। तो भैया वीडियो स्किप कर। तो भाई ये एक साल बाद मेरा 20 मिनट के अंदर गेम चला है। मैं इस वीडियो को स्किप करता हूँ। इसके बाद वाला राउंड लाइक टारगेट है, 200 लाइक टारगेट है। सही कर रहा था तुम, 100 लाइक टारगेट है, प्लीज कंप्लीट कर दो। सब्सक्राइब कर दिया करो। भाई ये कर देता हूँ। तो भाई नेक्स्ट लाइक करो, सब्सक्राइब करो। शायद सब्सक्राइब बहुत सारे लोग
यस चलेंगे, बाय बाय। जब मैं वीडियो स्किप करता हूँ, यस। अरे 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 यहाँ पे एक राउंड और दफात लेते हुए हमें ग्रोज आवर के नसीब दोबारा मिल गए हैं। वो भी मर जाए तो मेरे को लाइक कर देना भाई। मेरे घर में किसी को यूट्यूब चैनल है यार, 1000 सब्सक्राइबर कंप्लीट होंगे जब बताऊंगा। प्लीज लाइक करो, फेस रिव्यू मेरा होगा 1000 सब्सक्राइबर पे। भाई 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 मक्खन मक्खन नहीं करूँगा तो भाई। एक राउंड हम हार के जीतते हुए जीत गए भाई। पंच कभी हार सकते हैं जब गरोजा हो साथ इनक्यूबेटर वाली गरोजा। भाई मक्खन जल्दी मक्खन मक्खन। भाई यार मेरे को खराब है भाई, बस सही है। Follow me. आपको फिल्म में वहाँ चलो रैंक तो उन स्पेस स्पिन मारो, डायमंड की मत मारो। मैंने डायमंड की नहीं मारे, मेरे को तो फ्री में मिल गई। आप भी फ्री में निकाल लो। ओ भाई ओ भाई ये फोन वाले भाई इसलिए क्या आई हो। लाइक सब्सक्राइब करोगे यार, मेरा 1 साल बाद सब्सक्राइब करोगे तो भाई 4 बोलोगे भाई। ओ भाई ओ First blood. Double kill. मैं ओनली रेड मारूंगा वो क्या का। साला मैं स्काइलर से निकाले। वीडियो स्किप कर रहा हूँ भाई, इधर मैं मरूंगा क्या। तो भैया इधर किराएदारों को पता नहीं क्या दिक्कत होती है, किराया भी लेता हूँ साले चिल्लाते भी है, मतलब किराया लेता हूँ फिर भी चिल्लाते हैं साले को। Triple kill. अभी भाई मार लाइक नहीं। भाई मेरी है तबीयत खराब तो थोड़ा सा झेल भैया गुरु Need equipment. लाइक्स आए तो मैं अगले वीडियो में जीवा भी करूँगा। ये अबे पोस्ट वाला तो प्लीज यार एक मोड मिलता है यार, वो भी वेस्ट करना पड़ता है यार। तो बाय बाय। तो नेक्स्ट राउंड भाई हारेंगे क्या जीतेंगे। थारा भाई लक्की जीत, थारा भाई लक्की जीतेगा, थारा भाई लक्की, थारा भाई जगेंद्र, थारा भाई जोगिंदर।
भाई हेडशॉट में चेक करके तो वीडियो बन जाएगी आज शाम तक के आजूबाजू डाल दूंगा 5 मिनट में। काइन मास्टर में एडिटिंग करने में तो ज़्यादा टाइम लगे। सब्सक्राइब कर दो बस। ग्लू वॉल लगवा दिए ने तो भाई इसका हमारा भाई